बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब भाई खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों दुआ है अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों के कारोबारों में माल जान में बरकतें पैदा फरमाए। दोस्तों आपका भाई आपकी खिदमत में हाजिर है। आज एक फ़ॉल्ट जो है वो मैं अभी थोड़ी देर पहले काम करने गया था, तो वहाँ पे मैंने यूपीएस में चेक किया था, जो कि अभी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों उसकी रीज़न भी बताऊँगा। ये मॉड्यूल एक अभी मैंने रिपेयर करके रखा है अभी थोड़ी देर पहले, तो इसका जो काम है वो अलहदा से है। और दोस्तों उस यूपीएस में मैं आपको बता दूं कि वो यूपीएस ना वापडा पे चल रहा था और ना ही जो है बैटरी पे चल रहा था। अब दोस्तों कॉल आई थी मुझे और मैं कंप्लेन के लिए गया, तो जाके चेक किया, तो उस यूपीएस में जो मैंने फ़ॉल्ट देखा है वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करने लगा हूँ। अगर ये फ़ॉल्ट जो है वो आपके साथ भी आता है तो आपने इसको कैसे ट्रेस करना है और आपने क्या चीज़ें चेक करनी हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ इसी वीडियो में। तो इस छोटी सी वीडियो को जो है वो पूरा देखें, गौर से समझें, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल गाइड करूँगा। तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि चैनल के साथ आप जुड़े रहें और इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेशन जो है वो आप तक पहुँचानी आसान हो जाए और आप उससे ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। तो दोस्तों सिखाना मेरा काम है, सीखना आपने है, मेहनत आपने करनी है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर रिज़्क़ अता करेगा। तो बहरहाल दोस्तों वो यूपीएस को जो है मैंने चेक किया। अगर आपके साथ कुछ ऐसा मसला आता है, कोई आपके पास यूपीएस ऐसा आता है या आप कहीं काम करने जाते हैं तो इस तरह का कोई मसला आता है, तो सबसे पहले आपने दोस्तों यूपीएस के जो ऊपर किट लगी होती है इस मॉड्यूल के साथ, उस किट के ऊपर आपने जहाँ पर बैटरी की तारें लगी होती हैं पॉजिटिव नेगेटिव इस तरह के टर्मिनल के ऊपर, तो आपने उन तारों पे वोल्टेज चेक करने हैं कि आया कि बैटरी के वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं। तो दोस्तों आपने बैटरी के वोल्टेज चेक कर लेने हैं। अगर तो सिंगल बैटरी लगी हुई है तो आपके पास 12 वोल्ट आने चाहिए या 10 वोल्ट, या जितने भी मतलब बैटरी के पहले वोल्ट चेक कर लेना, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अगर एक आध वोल्ट जो है वो ड्रॉप भी होता है तो कोई मसला नहीं है। बहरहाल वो टर्मिनल्स की वजह से हो सकता है, टर्मिनल को जंग थोड़ा सा लगा हो तो उसकी वजह से वोल्टेज जो है वो ड्रॉप हो रहे हो। तो जितने बैटरी पे वोल्टेज है उतने आपको यूपीएस की उस किट के टर्मिनल के ऊपर आपको मिलने चाहिए। अगर मिल रहे हैं, जो मैं काम कर गया हूँ वहाँ पर मुझे ये सीन देखने को मिला कि वहाँ पर मुझे जो है बैटरी के टर्मिनल पे वोल्टेज मिल रहे थे। तो अब इसके बाद जो दोस्तों काम आ जाता है वो आपने उसका बटन चेक करना है। अगर आपके बैटरी के वोल्टेज किट के ऊपर आ रहे हैं तो उसमें जो दोस्तों सिर्फ एक ही मसला हो सकता है, वो जो यूपीएस के फ्रंट के ऊपर बटन लगा होता है ऑन ऑफ़ के लिए, यूपीएस को ऑन ऑफ़ करने के लिए उस बटन में ख़राबी हो सकती है, या वो बटन हो सकता है उस पर कार्बन आ गया। तो उस बटन को आपने टेस्टर की मदद से या किसी पेचकस वगैरह की मदद से आपने उन दोनों उसके जो बटन के दो पॉइंट है जहाँ पर दो तारें लगी हैं उन दोनों को आपस में शॉर्ट कर देना है, आपका यूपीएस ऑन हो जाएगा। अब ये एक छोटा सा ट्रिक है, छोटी सी एक तरकीब है जो कि मैंने आपको आसान तरीके से बताई है, तो आपका यूपीएस ऑन हो जाएगा। अगर आपका यूपीएस के उस किट के ऊपर वोल्टेज आपको नहीं मिल रहे, दूसरा मैं आपको बता दूं कि दूसरी वजह क्या हो सकती है। वोल्टेज अगर ना आ रहे हों तो आप समझ जाएं कि यहाँ पर जो है ये मॉड्यूल के ग्राउंड होता है, ग्राउंड के ऊपर आपको वोल्टेज नहीं आ रहे। इसका मतलब है कि या तो जो मॉड्यूल है उसके फ्यूज़ जल गए हैं या ये मॉड्यूल जो है पूरे का पूरा ख़राब हो गया है। तो ये एक अलहदा से चीज़ है। जो चीज़ मैं देख के जो अभी मैंने काम किया है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि उसके अलावा दोस्तों यूपीएस जो है वो वापडा पे, ज़ाहिर बात है अगर बैटरी पे नहीं चल रहा वापडा पे उसको कोई चूँ चाँ करनी चाहिए, लेकिन वो भी नहीं था कर रहा। अब उसका दूसरा मसला मैंने ये देखा कि उसका जो फ्यूज़ था, जो वापडा का मेन सप्लाई का फ्यूज़ था, वो जला हुआ था। अब दोस्तों यूपीएस का फ्यूज़ भी जला हुआ है, उसका बटन भी ख़राब है, तो ज़ाहिर बात है ना यूपीएस जो है वो बैटरी पे चलेगा और ना ही वापडा पे कोई चूँ चाँ करेगा। अब ये दो मसले जो हैं वो मैंने उसके हल किए और यूपीएस अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ओके हो गया है। तो ये दोस्तों एक छोटा सा मसला था जो कि मैं अभी देख के आया था, अभी काम करके आया, सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। हो सकता है कि आइंदा कहीं आपको इस मसले का सामना करना पड़ जाए और आप परेशान हो जाएं कि यार ये यूपीएस को हो गया है, ऑन नहीं हो रहा, बैटरी की सप्लाई भी ठीक है। सबसे पहले आपने वोल्टेज चेक करने हैं बैटरी उसके जो किट है उसके टर्मिनल के ऊपर जहाँ पर बैटरी की तारें लगी हुई हैं। तो आपने घबराना नहीं, कोई मसला नहीं।
کام کوئی بھی ہو دوستو اتنا بڑا نہیں ہوتا کہ یار کسی بندے کی یا آپ کی سمجھ میں نہ آئے. کام چھوٹے چھوٹے ہی ہوتے ہیں, کوئی اتنا مطلب کہ رسک بھی نہیں ہوتا اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ کوئی آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل آسان طریقے سے, سادہ طریقے سے میں آپ کو کام سمجھاتا ہوں. آپ کام کریں, انشاءاللہ آپ محنت کریں, اللہ تعالیٰ ضرور رزق عطا کرے گا. تو دوستو میری یہی امید ہے, یہی کوشش ہے کہ آپ کو اچھا سے زیادہ کام سکھایا جا سکے اور آپ ایک اچھا روزگار حاصل کر سکیں. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ آپ چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور ہم ایک دوسرے کو گرو کرنے میں ایک دوسرے کا ساتھ دے سکیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.